प्रसन्न महांती वरिष्ठ सांबादिक अधिक आलोचना आम सहित रही फोन लाइन सुत महांती आपको स्वागत कनेक्ट न्यूज को। सुत महांती नवदास को एकाधिक बंधुकरू होता गुली ये खुलासा एसएफएसएल बा स्टेट फोरेंसिक साइंस लैबोरेटरी रिपोर्ट रु सामना को आसी जहाँ क्राइम ब्रांच रो भी हस्तगत हो सारी 2023 रु किंतु बड़ कथा होची जे ये खुलासा क्यों दिग को इशारा करुछि प्रकृत रे क्राइम ब्रांच कोठी ना कोठी तदंत को ठीक भाव में करना ये से दिग को इशारा करुछि कहीं एपर्यंत तो से भली कौन दिग सामना को आसी ना केवल गोपाल ही अभियुक्त ताहा दर्शाई क्राइम ब्रांच। दुई तीन घटना पद सामना को आसी दीपाली जो वक्तव्य पर सीबीआई इनक्वारी कथा डिमांड कर एसएफएल जो रिपोर्ट कथा बर्तमान आसी तो ये कथा गुड़िक बर्तमान क्राइम ब्रांच हाथ में रिपोर्ट थिला एपर्यंत कहीं यार खुलासा करा जाय नथिला एवं सेतबेले मते देखिबे जेतबेले घटनाटी घटिला जो भली भाव में तदंत ठीक बाटरे चली नथिला कथा समस्त जानिछन्ती एवं अनेक संदेह उठिला सेतबेले गोटे ओडिशा गोटे प्रथम घटना जने कैबिनेट मंत्री को हत्या करागला पुणी से घटनाटी को जो गंभीरतार सह ग्रहण करा कथा लगुच ना कोठी से गंभीरतार सह ग्रहण करागला नहीं एवं जो मैंने दाबीदार हवा जो दाबी कर परिवार पक्ष जो भाव में दाबी हवा कथा जेहेतु से शासक दल थे अच्छा तो से पक्ष से भाव में दाबी होता एवं जो कथा कहु जो तथ्य सब आसूची ये समुदाय घटना गोटे नुआ बड़ दे बर्तमान सुधा तेणु बर्तमान केवल जो गोपाल दास पूरा कनसेंट्रेट करा ही हत्याकारी बोली कहला बर्तमान से जो दुई तीन पॉइंट बर्तमान आड है से समुदाय घटना एक भिन्न मोड़ नहीं आर सीबीआई तदंत हबार यथाकथा अनुभव करा कारण ये घटनाटी को कोठी गोटे बर्तमान जी तथ्य आसूची एभली एक संदेह करा कोठी ना कोठी घटना तदंत ठीक बाटर जाईना तदंत को बाटबणा करा जानी शुणी बाटबणा करा जाइछि एवं समुदाय घटना असल कथाटी ऊपर पर्दा ढांकी रही तेणु कथाटी बर्तमान जेहेतु जो राज्य जन मंत्री को हत्या करा से समय आर प्रकृत हत्याकारी पाखे पुलिस न पहुंचवा तदंतकारी संस्था न पहुंचवा कारण ठीक भाव में पदा को न आनिबा अनेक कथा अनेक प्रश्नवाची सृष्टि करिछि ये जो दुई तीन दिन धरी जो सब तथ्य बर्तमान पदा को आसूची एथे स्वाभाविक भाव में बर्तमान गोटे प्रश्न आसूची दीपाली आज जो डिमांड कले सीबीआई कथा सेतबेले कहीं से दृढ़ता नथिला दाबी से दृढ़ता नथिला एवं एबे कहीं कहउजंती तो क्राइम ब्रांच तदंत जे जो दल अच्छे दल से शासन क्षमतार थिला एवं तदंत से दीपाली अभियोग करें बर्तमान जो अभियोग अभियोग तो बोली से कहना केवल कथाटी को रखिंट सीबीआई तदंत हबार आवश्यकता से अनुभव कर कोटी ना कोटी जो तदंत बर्तमान होती तदंत से विश्वास करूना केवल दीपाली संदेह नुहे बर्तमान पारिपार्श्विक घटनावली एवं जो प्रकार तथ्य एविडेंस बर्तमान जो प्रकार आसूची से समुदाय घटना को दीपाली दाबी एवं पारिपार्श्विक घटनावली एवं जो नुआ तथ्य सब आसी सबू को लेकिन पूरा नवदास हत्याकांड गोटे मिस्ट्रियस रहस्यजनक अधिक रहस्य घर भर को चली जापर तेणु पूर्व सरकार आर गोटे निरपेक्ष निष्पक्ष तदंतर आवश्यकता राज्यवासी चाहूंट पूरा संदेह उपर पर्दा हटाइवाई आर सीबीआई तदंत हबार आवश्यकता अनेक महल अनुभव कर महांती जहाँ आप कहते से कथा कृष्ण पात्र दोहरैले जे प्रकृति में आगुरी कहीं चुप थे एवं कहीं कहते या अनेक चर्चा किंतु बड़ कथा हूँ सरकार तो एवं लिखित ये को अपेक्षा कले लिखित चिठी को जे सेमाने कहते आईन मंत्री जहाँ प्रतिक्रिया देले जे गणमाध्यम कहीदेले तो दीपाली हेबनी परिवार लेखिकी जनातु जे आमे क्राइम ब्रांच तदंत पूर्व सरकार तदंत संतुष्ट नुहे आमे सीबीआई तदंत दाबी करुछु ताहले जाय सरकार किछि निष्पत्ति नेबे। वर्तमान जो दल शासन क्षमतार अच्छी बीजेपी से विरोध दल थे कांग्रेस विरोध दल से विरोध दल पक्ष बारंबार घटनार उच्चस्तरीय तदंत एवं सीबीआई इनक्वारी डिमांड कर सरकार जो ढंग से तदंत करेले सरकार गोटे पार्ट होती दीपाली ये नवदास झील पुओ शासक से दल थे अच्छा तेणु बर्तमान कथा हूँ बर्तमान जो कथा दीपाली कहते निश्चित भाव में बापांकर जो भाव में हत्या है यहाँ से बापा नथिले राज्यर जन कैबिनेट मंत्री सब गुरुत्वपूर्ण ओडिशा राजनीति में घटना के ओडिशा राजनीतिक हत्या देखा दे नाला जन कैबिनेट मिनिस्टर को दिन दी पर हत्या करा
प्रकाश स्पष्ट दिवालोक हत्या करागला तेणु ये घटनाटे पूर्व सरकार विरुद्ध गोटे बड़ आरोप थिला पूर्व सरकार समय आईन श्रृंखला परिस्थिति विपर्यस्त हो पड़ता तार गोटे ज्वलंत उदाहरण थिला नवदास हत्याकांड किंतु से घटनाटी जो हल्का भाव में ग्रहण करागला ता गोटे निर्वाचन प्रसंग हो पारा ना जिते विरोधी दल पक्ष प्रसंग करागला काउंटर करागला शासक दल पक्ष से जना पड़ा दीपाली बयान जहाँ सब थिला से कोटी ना कोटी गोटे चाप थिला ये घटनाटी को आपर अधिक स्ट्रेस न देवाई ये कथाटी अत्यंत स्पष्ट हो जाऊँगी से दिन बयान से दिन कार्यकलाप और आज कथा उपरे से दीपाली आहरी स्पष्ट हवा दरकार जे पूर्व सरकार समय जो तदंत होता ठीक भाव तदंत होनी वक्तव्य आहरी स्पष्टता आसवा दरकार दीपाली तो सीबीआई तदंत कथा उठाई ये पूर्व सरकार खोद निज दलर दल को अड़ुआरे पकाई दलर मुखिया को अड़ुआरे पकाई क्राइम ब्रांच तदंत निर्देश देते निश्चित भाव में से कथाटी बर्तमान से खोलाखोली दीपाली कहतु जे पूर्व सरकार तदंत से संतुष्ट नुहति दृढ़ भाव में से यार सीबीआई इनक्वारी डिमांड कर जो कथा आईन मंत्री कहते परिवार पक्ष लिखित भाव में दियंते से कथार दृढ़ता आहरी स्पष्टता से आसी जाता तो बर्तमान से कथाटी को कन्फ्यूजन एकर किसी कथा नहीं बर्तमान जेतु से साटिस्फाइड नुहति एक कथा स्पष्ट हो जाऊँगी तदंत जो बाटर जाती संतुष्ट नुहति से हायर इनक्वारी डिमांड कर तेणु से परिप्रेक्षी दीपाली होती शासक दलर अच्छा पूर्वतन विधायिका जदि से कथा कहती यहाँ पूर्व सरकार गोटे बड़ अड़ुआ परिस्थिति सृष्टि कर सारे कहुपे सरकार समय यही घटनाटीर एभली एक संवेदनशील घटनार तदंत बाटबणा होता से कथा दीपाली वक्तव्य बर्तमान स्पष्टता आसूची तेणु ये कथार दीपाली जेहेतु शासक दल पक्ष सरकार पक्ष कहगला नवदास परिवार पक्ष जब लेखिकी दि जाए ताहले निश्चित भाव में सरकार बाबद चिंता करेंगे जहाँ जहाँ प्रोसीडियर रही जदि कौन संवेदनशील घटना घटना राज्य सरकार रेकमेंड करेंगे सीबीआई इनक्वारी रेकमेंड करेंगे कोर्ट को कौन ऑर्डर आसो ताले निश्चित भाव में सीबीआई इनक्वारी हम और राज्य सरकार दीपाली परिवार रिक्वेस्ट आसु न आसु चाहिले सीबीआई इनक्वारी रेफर कर प्रश्न उठुची 7.5 मास हेलानी राज्य सरकार भी कहीं चुप अच्छी जो बीजेपी जे विरोधी दल रे थिबा बेले याकु ने कि तंबी तोफान करथिला जे सीबीआई तदंत या द्वारा हो समान करो क्राइम ब्रांच ऊपर भरोसा नथिला दीपाली इशारा मध्य सफिशिएंट एवं राज्य सरकार चाहिए जिते विगत निर्वाचन समय विभिन्न प्रसंग में कथा गुड़िक बीजेपी उठे आसला राज्य में जो पॉइंट को लेकिन राज्य सरकार को राज्य सरकार निशाना कर नवदास हत्याकांड गोटे पॉइंट थिला तेणु जो शासन को आसीगले बीजेपी तो शासन को आसी से कथा गुड़िक अणदेखा कर कारण रही तेणु सीधा सड़क दीपाली परिवार डिमांड करा न करा सीधा सड़क चाहिए राज्य सरकार सीबीआई इनक्वारी निर्देश रिक्वेस्ट करें तेणु यही कथार कौन असुविधा नहीं प्रश्न उठुची सुत महांती जे बीजेपी राज्य सरकार को आसवा परे नवदास हत्या मामलार अग्रगतिर उच्चस्तरीय समीक्षा सहित मामलार त्वरित फैसला भी पदक्षेप नहीं पारि था कहीं अगस्ट मासरे तो आईन मंत्री यह भी कहते मुख्यमंत्री भी कहते बड़ बड़ केस आम पुणी थे फाइल खोलू पुणी थे तदंत को आगू बढ़ाई कहुला निर्वाचन पूर्व अनेक कथा बीजेपी कही जहाँ देखुँ 7 मास पर अनेक घटना बीजेपी अनेकांश नरम पड़ जाइए जो आभिमुख्य जो भाव में कठोर हवा कथा जो भाव में जो मैंने सब विभिन्न अपराध घटे जो प्रकार अनियमितता घटी आप खनि दुर्नीति तो आरंभ कर अपराध पर्यंत केते सब घटना घटी से बाबद जो कथा निर्वाचन पूर्व बीजेपी स्वर जो शाणित था निर्वाचन पर कोटी ना कोटी 7 मास पर जहाँ देखुचे कोटी ना कोटी बीजेपी नरम पड़ जाइए जी एक्शन मोड को आसवा कथा से एक्शन मोड को आसी पार ना तेणु ए पक्षे किसी राजनीति थाईपे लोक भितर सन्देह आसूची हे तो किसी राजनैतिक बाध्यबाधकता रोचे जो बीजेपी 7 मास पर जो भाव में एक्शन मोड को आसवा कथा उभय केन्द्र में बीजेपी सरकार ओडिशा बीजेपी सरकार तेणु पछघुंचा देवार कौन कारण ही ना तेणु जिते जो कथा कहला राज्यवासी को जो चित्र दि जाता से अनुसार जब एक्शन न हुए लोक निश्चित भाव में बीजेपी नीति और नियत उपर सन्देह करेंगे तेणु जदि ये एक संवेदनशील घटनार दीपाली परिवार रिक्वेस्ट आसू न आसू दाबी करा न करा राज्य सरकार स्वतः ये बाबद निर्देश दे पारे रिक्वेस्ट करेंगे सीबीआई इनक्वारी से कौन फर्माल परिवार कौन फर्माल रिक्वेस्ट कौन सेमती गोटे प्रोसीड्यूर किसी ना जे विक्टिम जहाँ परिवार कई मृताहत होते परिवार पक्ष रिक्वेस्ट आसिले जाए राज्य सरकार रेकमेंड करेंगे कौन व्यवस्था ना तेणु राज्य सरकार चाहिए निज तरफ सीबीआई इनक्वारी यार सीबीआई को इनक्वारी दे पारे तेणु ये कथाटी कहीकि राज्य सरकार निजर रेस्पॉन्सिबिलिटी फसई देवा ठीक होना
जेहेतु ये राज्य गोटे संवेदनशील घटना एवं राज्यवासी चाह बसी ये रहस्यजनक हत्याकांड उपरू परदा हटू जो मैंने प्रकृत में कौन राजनैतिक कारण अच्छी व्यवसायिक कारण अच्छी एक संवेदनशील घटना रे राज्य सरकार एभली आभिमुख्य निश्चित भाव में ये भी प्रश्नवाची छिड़ा करुच्ची अनेक धन्यवाद अधिक आलोचना आम सहित रही स्थित प्रसन्न महांती।